राज्य में बीजेपी सरकार निजर संकल्प पत्र आधार रे गरीब हिताधिकारी मानकु मासकु 3000 टंकार सामाजिक सुरक्षा भत्ता जोगाई देबे। एने अर्थ विभाग सह आलोचना परे भत्ता परिमाण वृद्धि करा जिवो बोली राज्य सामाजिक सुरक्षा और भिन्नक्षम सशक्तिकरण मंत्री नित्यानंद गंड सूचना दैछंती। मंत्री श्री गंड कहिसेंती जे राज्य में वार्धक्य विधवा और भिन्नक्षम भत्ता परिमाण मासकु 3000 टंका करबा पई पदक्षेप निया जाउछि। ए भत्ता पई केते टंका बजेट रहिछि से नै अर्थ विभाग सह आलोचना करा जिवो। अर्थ विभाग मतामत मिलिबा परे खूब शीघ्र भत्ता वृद्धि निष्पत्ति निया जिवो बोली मंत्री श्री गंड कहिसेंती। सूचना अनुसार अक्टोबर 2 गांधी जयंती राज्यर हिताधिकारी मानकु मासिक भत्ता प्रदान पई सरकार योजना करिसेंती। निर्वाचन रे दिया जायथिबा प्रतिश्रुति आधार रे बीजेपी सरकार एई वर्धित भत्ता जोगाई देबे। सूचना योग्य राज्य में प्राय 36.75 लाख हिताधिकारी एवं मासिक भत्ता पाउछंती। गत फेब्रुआरी मासरे राज्यर तत्कालीन बीजेडी सरकार एई हिताधिकारी मासिक भत्ता परिमाण 500 टंका वृद्धि करथिले। ब्यूरो रिपोर्ट एटीवी ओडिशा लाइव। LIT Luxury Institute of Technology. LIT provide a graduation course BCA, BSc Computer Science, BSc ITM and BSc Data Science in Bhubaneswar. Contact number 067425444690. LIT Luxury Institute of Technology.